Fokus makan tadi habis senang pulang. अच्छा जी, ये अभी $10 मैंने सेंड कर दिए हैं दोबारा से। दूसरे वॉलेट से मैंने सेंड किए हैं। अब देखते हैं कि यहाँ पर ये जो है इसकी ऑप्शन देता है या नहीं। ऑप्शन का मतलब ये है कि 2.2% जो हमारा टैक्स लगा पड़ा है उसकी बात कर रहा हूँ मैं। Tak potong. Ada. Renan mau potong nggak? ये भी मुमकिन है, ये भी मुमकिन है, लेकिन पिछली बार इसने $3 काटे हैं जब मैंने सेंड किए थे। लो जी 15 सेकंड के अंदर। वाह, कॉन्ग्रेचुलेशन, $2000 आ गया। $2000 मतलब एक बंदे का डिपॉजिट आ गया। एक बंदे का आ गया। अच्छा, अभी 22 मिनट पहले $6 जो मेरे पास आना था वो भी आ गया। हाँ जी, नहीं $10 अभी नहीं आया मेरे पास, क्योंकि मिनट्स की बात है। अभी 16 मिनट पहले जो ना वो एक डिपॉजिट आया है, टैक्स कट के आया, यानी कि हमारा वॉलेट अभी अटैच है। कॉन्ग्रेचुलेशन।